हेलो दोस्तों, तो स्वागत करता हूँ अपने चैनल पे आपका। आज हम उल्टा लटक के क्यूब बनाएंगे। ऐसे लटक के नहीं, उल्टा लटक के। अभी दिखाते हैं आपको। और ऐसे लटकते हैं उल्टा, ऐसे बनाना है क्यूब। हालत खराब हो जाती है। तो लेट्स स्टार्ट विद दिस। तो अब बनाएगा क्यूब मेरा भाई सबसे पहले उल्टा लटक के, जिसका पर्सनल बेस्ट है 20 सेकेंड, यानी नॉर्मल तरीके से 20 सेकेंड्स में बना लेता है मिनिमम। और अब ये उल्टा लटकेगा। इसको हाई बोलो। और मैं इसको पीछे से पकड़ूंगा ताकि ये थोड़ा डिसबैलेंस ना हो। क्यूब यहाँ पड़ा है। भाग गया भाई। ये ठीक तो है ना? ठीक है ना ये भाई? ठीक हूँ। ठीक है, चलो अब मेरी बारी है। फिर मिलते हैं, चलो जल्दी मिलते हैं। तो अब मैं बनाऊंगा। मेरा पर्सनल बेस्ट है 35 सेकेंड। और अब देखते हैं उल्टे होकर कितने सेकेंड में बनता है या कितने मिनट में बनता है। तो स्टार्ट करते हैं क्यूब बनाना। ये पड़ा क्यूब, चलो लटकेंगे अब। पकड़ ले भाई। Ready, steady, and go. बन गया भाई। हो बन चुका है। थक गए भाई। अभी अब बाद में मिलते हैं। थोड़ा सांस लेने दो। तो आज के लिए हम विदा लेते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें आगे ऐसे वीडियोस देखने के लिए। और हम एक्सरसाइज करते हैं, सुबह सुबह का टाइम है। आप भी एक्सरसाइज कीजिए, लेकिन मास्क नहीं उतारना है। हम जाके थोड़ा एक्सरसाइज कर लेते हैं। बाय। योगा कीजिए, योगा।